नीचा होगा जब जाएगा। गया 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 गया। क्या बेटे अब बैठ जाएगा। अभी गर्म अभी चालने में नहीं, अब डूबा अब डूबा। अब डाल दिया मुँह, अब डाल दिया मुँह, अब डाल दिया मुँह। आवाज नहीं जा रही है, अब रहने दे, अब नहीं जाएगी कुछ आवाज। कबूतर तो जा रहा है। अभी मार हो रहा है। अभी जाएगा, अभी जाएगा। पूरे रूम में हुई वहां से नहीं चलते फिर। हाँ तो चल देगा, जाने दो जाने दो जाने दो। सही है सही है, सही जगह तारों से बचा हुआ है। सीधे जा जा बेटे, सीधे बैठ। अब गया ये, अब गया, अब गया ये, अब बना दी ना उसे परगनी। हाँ सीधा ही जाएगा। हाँ बेटे, और नीचे बढ़िया नीचे। हाँ चलो बस भैया, बस बस भैया बस। अरे भी दिख रहा है, जाएगा जाएगा। दिख रहा है नहीं? हाँ अभी तो दिख रहा है पूरा। ये आ गया ना पहाड़ी पे, गीतगल की तरफ। क्या बेटे यहीं से, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। क्या बढ़िया। अब गया जोम में, अब जोम में गया, अब जाएगा। सही बात है। साले सीधे बस बस गया भैया, गया गया बस। अब बेटा और नीचे बैठ गया, नीचे बैठ गया, बैठ गया भैया, अब बैठ गया। मत चल भैया ऊपर, नहीं दिख रहा कहीं से भी। क्या बेटा और नीचे डाल दो मुंह, यहीं से डाल गया तो काम हो जाएगा। पहुंच गया तुम्हारे घर, पहुंच गया आपके घर। अभी भी जा रहा है। और कौन सा है? जाए ऊपर हो गए, ऊंचा ना लगा, आए ऊंचा ना। बहुत दूर है भाई। साथ तो ये भी हो अब तो जा बंद कर। अब तो यार ऊपर वाला नीचे वाला है? ऊपर वाला, ऊपर वाला। अच्छा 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 अच्छा। ये फूस की तरह गए टुकड़े। आ जाएगा। इन्हें डाल दे वहीं से मुंह। हाँ है तो जोम में उधर आगे फिर चला जाएगा वो। होगा फुल में ये नई वाला खुले बेकार के हैं। एक बार घर से बना के दे। हाँ आए तो घर पे। ये नहीं वाला ये जा रहा आगे। या हाँ ये आगे नहीं वाला वो जा रहा। हाँ वो जा रहा है ना। हाँ पूर्वा तो जा रहा था। अच्छा पछुए में क्या फिर घूम गया। फिर दो रास्ते भगा, फिर रास्ते भगा।
गया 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 जाने दो। बचा हुआ है। साले मुंह डाल दे। अब जा रहा तो डाल ही दे मुंह। हाँ डाल दे मुंह, डाल दिया डाल दिया। अल्लाह नहीं जा रहा है। सोम भैया अल्लाह ना मचा। दूर है दूर है दूर है दूर है दूर है बहुत दूर है। छोड़ के निकल गया गया मैं लड़ गया लड़ गया लड़ गया लड़ गया बचा बचा बच गया बचा बच गया। बैठ गया कौन सा नहीं जाना है ना हाँ हाँ ये आला अब जा ही रहा है जा ही रहा है। जब मोरी गेट में घुस गया तो मैं डूब जाए इसे मोरी गेट से मारेगा डाई दिखना। नहीं है लेकिन हाँ उधर गए घुस गया वो जा रहा वो उठा नहीं वाले लड़ गए। आवाज बड़ी तेज है। जाया उधर आने दो घर तक। वो आ रहा है जितने आज खुला उतना भाग रहा रास्ते से। चीले बहुत है यहाँ। भाई घर पे 2 बंद लेके फिर दवा दो एक बार। सफेद वाला कहाँ है? अब भगाओ। बहुत बढ़िया। बेटे आपस में लड़ना जाए। आवाज नहीं जा रही भैया। बैठ गया बैठ गया बेटा गया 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 गया। कबूतर बड़ा जूम में उस्ताद और नीचे ले लिया वहीं मोरी गेट में। जा रहा जा रहा जा रहा जा रहा हाँ दिख रहा है वो जा रहा ये जा रहा वो जा रहा जा रहा जा रहा जा रहा है। हाँ ये नहीं है। नहीं जा रहा है अभी जा रहा है। आजकल गाजियाबाद जफर तालीम कबूतर उस्ताद मजहर, उस्ताद लाल उस्ताद मजहर जिनको हम लाल के नाम से भी जानते हैं, उनके हाथ के कबूतर एक दिखना बंद हो गया भाई। 8 मिनट पूर्वा गैप हो गया कबूतर 8 पूर्वा मिनट। में गायब है, पूर्वा में गायब है। देख लो भाई कबूतर लापता जी। कबूतर दिखना बंद है। देख लो भाई कबूतर ही नहीं दिख रहा। सब आराम से बैठे हैं, आराम से 8 खड़े हैं। मिनट हो गए। अबू खलीफा दारा खलीफा के कबूतर ये कबूतर कम से कम पिले। देख लो भाई टाइमिंग 4 मिनट हो चुके हैं, बाकी अभी तक आए नहीं हैं। बाकी भी खड़े हैं सारे। ये लो ये आ गए। 8 मिनट में जाया जाया ये आए भाई। ये देखो जाया कबूतर बीच में और उस कबूतर से टूट जाएगा बेटा। इस कोने में इधर कोने में
उस्ताद लाइन लग रहा है उधर पकड़े अबे तार पे है ऊपर तार है रख के गया बहुत बढ़िया बहुत अकल है बहुत बढ़िया बस भैया बस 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 कर मत चिल्ला सीधी नहीं जा रही वो बड़ा पट हो गया यार ये पट गया भाई साहब और बैठ ये बैठ गया फिर बैठ गया और बैठ गया बहुत बढ़िया ये बहुत बढ़िया गया ये पड़ेगी पीली गोटी इधर भी जा रहा है वो बहुत बढ़िया उधर गए वे बस करें मेरे ख्याल से वो उठा दे वो तो नहीं है वो उठ रहा तो वो क्या देख रहा है वो गायब है गायब है जी लो बताओ बहुत बढ़िया उस्ताद ये डिब्बा पर रखा खोल दो अबे कौन लाया ये मैं लाया हूँ अच्छा पहनाओ कंठे पहनाओ भाई जाके डालो भाई डालेंगे कंठे पहनाओ ना जाके है कहाँ पता नहीं है ये आया बबलू वाला मैंने देखा ये देख एक हाथ बहुत अच्छा गया था एक हाथ ये पूरा पार था अच्छा एक हाथ बहुत अच्छा गया था ऐसा ही होता है कि चालू है हाँ चालू हुआ भी तो हो जाएगा वो सेट ये तीन हो रहा है ये तीन हो रहा है बस मैं गया कबूतर उधर जाजू अपने नीचे कर लेता पता टांग उड़ेगी आ रहा है सही पड़ जाएगा यहीं से बन के जाएगा फिर आजा है बड़ा जूम है कबूतर तीन कर आए थे इधर भाई मैं गिर नहीं जाऊंगा कैमरा बनाने के चक्कर में यार डर लग रहा वीडियो बनाने चक्कर में लगा डर मगर निकली जाओ नीचे जगह भी नहीं होता कोई रुक जाओ मैं चलता हूँ अरे भाई उसके चक्कर में वो आगे को था एक भाग जाने का साथ देना पड़ गया नहीं मर गया
क्या बेटे देखा सबको ना वीडियो सबको बहुत बढ़िया हाथ है ध्यान से खड़ा भाई बहुत बढ़िया तुम्हारा भाई ये हमारे चाचा जी बबलू चाचा जी ये हमारे सोम चाचा जी कबूतर उड़ाते हैं बहुत बढ़िया कबूतर उड़ा रहा है ये हमारे गोलू भाई कन्हैया भाई के हमारे छोटे भतीजे ये हमारे कन्हैया भाई ये हमारे पटियाला साहब ये पटियाला साहब और ये हमारा छोटा भाई अर्पित ये हमारा बहुत खास आरुष भाई छोटा सा भाई देखो जी कबूतर कितने अच्छे उड़ रहे हैं अरे कंठे तो पहनाओ अब देख लो जी कबूतरों का पहले सोम कंठे पहना परगिरी और सब कुछ बहुत बढ़िया और अब ये उस्ताद जी का स्वागत करने जा रहे हैं हमारे सोम चाचा जी कंठे के साथ और डिब्बा ये जी हमारे इतने अच्छे कबूतर उड़ने के उससे भाई ये स्वागत कर रहे हैं हमारे चाचा जी ये सोम चाचा जी मुंह मीठा कराते हैं उस्ताद का और ये भैया हमारे ये हमारे बबलू चाचा जी आए हैं ये चाचा जी के हमारे उस्ताद जी का स्वागत करते हुए मुंह मीठा कराते हुए चाचा जी का मुंह मीठा कराते हुए बहुत बढ़िया कबूतर उड़ रहा है जी और बहुत अच्छा ये चाचा जी का स्वागत और अभी तक देख लो जी कितनी देर से कबूतर नहीं आया जी 5 मिनट हो चुके हैं और अभी तक कबूतर नहीं आया भाई साहब और देख लो कबूतर का पता लापता कबूतर हो चुका है जी देख लो लापता कबूतर हो चुके जी और ये हमारे उस्ताद जी का स्वागत करते हुए चाचा जी का स्वागत करते हुए ये आए जी देख लो जी अब ये आए जी आए देखो जी कबूतर अब आया जी बहुत देर बाद वो नहीं मंगल का कबूतर है नहीं है अपने नहीं है अरे नहीं मंगल का कबूतर है वो उधर से टावर ये देखो जी ये आए जी अब बहुत बढ़िया भाई बहुत बढ़िया ये आए जी ये आए जी देखो ये उस्ताद मजार हमारे जो लाल उस्ताद के नाम से भी जाने जाते हैं उनके हाथ के कबूतर है भाई मलकागंज सोम भाई के कबूतर कबीर बस्ती के गड्ढे के कबूतर हैं अभी इनकी ढूंढाई थे लो जी जंगला लगाओ बैठ जाओ शेखर भाई बैठ रही है आओ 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 यूट्यूब पे डालेंगे हाँ भाई ले लिया सबने थोड़ा किसने अच्छा अच्छा कोई बात नहीं बैठा दो हाँ